तेलंगाना जी आपके लिए कॉल है। प्लीज कॉल को रिसीव कर लीजिए। आपसे किसी को बहुत ही जरूरी बात करना है। आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। मैं तहे दिल से रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपको। तेलंगाना जी प्लीज पिकअप द कॉल। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए।